अस्सलामुअलैकुम। क्या आपकी ईवी बाइक की बैटरी जल्दी खत्म हो जाती है? बहुत से लोग समझते हैं कि बैटरी पुरानी हो गई है और फौरन नई बैटरी लेने का सोच लेते हैं, लेकिन हर बार प्रॉब्लम बैटरी की नहीं होती। एक दिन एक लड़का अपनी ईवी बाइक लेकर हमारे वर्कशॉप आया और बोला कि उसकी बाइक सिर्फ 10 किलोमीटर चलकर बंद हो जाती है। हमने बाइक की बैटरी चेक की तो पता चला कि कुछ बैटरी सेल्स वीक हो गए हैं, जिस वजह से बैटरी जल्दी डिस्चार्ज हो रही थी। हमने उन सेल्स को रिपेयर किया और बैटरी फिर से बिल्कुल नॉर्मल चलने लगी। अगर आपकी ईवी बाइक की बैटरी भी जल्दी खत्म हो रही है तो राब्ता करें 0300 8500 419 पर।